Hey guys, I'm Dr. Swasti Sinha and I welcome you all in our today's session on Unacademy YouTube. If you all can see me live, kindly let me know so that we can start with our today's session. मैं यहाँ पे साइड बाय साइड आप लोगों के कमेंट्स भी चेक कर रही हूँ. आज का हमारा सेशन होने वाला है फिजियोग्राफिक डिविजन्स ऑफ इंडिया पार्ट टू. पार्ट टू इन द सेंस कि अभी हमने हिमालयन माउंटेन रेंजेस के बारे में डिस्कस कर लिया था. हिमालयस के बारे में वी हैव डिस्कस्ड इन आवर प्रीवियस लेसन. आज के लेसन में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं विद द ग्रेटर इंडियन प्लेन्स. हाय एवरीवन, जस्ट लेट मी नो इफ यू ऑल कैन सी मी लाइव सो दैट वी कैन स्टार्ट विद आवर टुडे सेशन. आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं हमारा सेशन एंड इन केस आप लोग थोड़ा बाद में हमारा सेशन ज्वाइन करते हैं तो आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द सेशन यू कैन गो बैक रिवाइंड एंड दोबारा से आप लोग वीडियो को देख सकते हैं. सो गाइज, ओके, सो यू ऑल कैन सी मी लाइव, फाइन. सो गाइज, दिस इज फिजियोग्राफिक डिविजन्स ऑफ इंडिया पार्ट टू. पार्ट टू इसलिए बिकॉज हमने हिमालयस के बारे में डिस्कस कर लिया है इन डिटेल इन आवर प्रीवियस लेसन. इन केस आप लोगों ने वो सेशन अटेंड नहीं किया था तो काइंडली विजिट द प्रीवियस लेसन, डे बिफोर येस्टरडे वाला लेसन काइंडली विजिट on YouTube and you can go through that lesson. That is also very important and very important part of geography. Indian geography ka bahut important part hai. Class 9th aur class 11th ki geography ka ek bahut important chapter hai Physiographic Divisions of India. To dono ka summary ek course tha wo, iske alawa jo bhi extra map work hai ya added information hai wo mila ke this was a very important lesson. To kindly go through that lesson. Aaj ke lesson mein we are going to continue with the Northern Indian Plains, fine. So, before starting with our today's lesson, let me inform you a little bit about me. This is me, Dr. Swasti Sinha, and I am a star educator and Unacademy Plus educator as well. And I have made many courses on Unacademy related to GS for UPSC and various NCERT summaries as well for GS. portion, GS portion ka for UPSC examination, I have made many courses on Unacademy app, so you can subscribe there. Also, I am teaching live on Unacademy Plus as well. ऐसे बहुत से plus की classes होती हैं which we are not able to take on Unacademy YouTube or we are not able to make it in the form of lessons as well. तो वहाँ पे 60 minutes, 90 minutes की classes होती हैं, live classes होती हैं, classroom simulation होता है वहाँ पे बिल्कुल. So you can attend there as well and you can subscribe for Unacademy Plus and you can use the subscription code SwastiSinha05 for getting a 10% off on your Unacademy Plus subscription. Fine. Guys, you can search that particular thing on YouTube. Day before yesterday ki date dal ke, you can search. It was from 7 to 8 p.m. Physiographic Divisions of India Part 1. Okay. Chaliye. Physiographic Divisions of India Part 1 on Unacademy, search by my name, you will get that on YouTube. Okay, तो आज का लेसन अभी हम लोग फिलहाल कंटिन्यू करते हैं क्योंकि हम फिजियोग्राफिक डिविजन्स में हमने पहला देखा था द हिमालयाज, उसमें हमने शिवालिक, लेसर हिमालयाज, ग्रेटर हिमालयाज डिटेल में पढ़ा. अभी नेक्स्ट डिविजन है हमारा नॉर्दर्न इंडियन प्लेन्स, उसके बाद है द पेनिनसुलर प्लाटू, देन वील बी डिस्कसिंग इंडियन डेजर्ट्स, कोस्टल एरियाज एंड द आईलैंड. तो ये सारा हम आज ही नहीं डिस्कस करने वाले हैं. We'll be first starting with the Northern Indian Plains. Or if time permits in this 1 hour session, after discussion, we'll be continuing with the Peninsular Plateau. Fine. चलिए guys, ये map है. Map मैंने थोड़ा सा side में इसलिए रखा है because यहाँ पे मेरी photo आती है तो आप लोगों को दिक्कत होती है देखने में map को. That is why मैंने उसको left hand side corner में map paste किया है. So this is a map of India. Maps के बारे में भी मैंने आपको repeatedly बताया है. There are different types of map we have. We have political map, physical map, and thematic maps. So ये political map है, although यहाँ पे political boundaries located है बस. We have no names of the states and the state capitals etc. Only the political boundaries are located here. But this is a thematic map at the same time. Why? Because यहाँ पे हम लोगों ने geographic regions को color coding के साथ depict किया हुआ है. Like these are the Trans-Himalayan mountain ranges. This portion of Trans-Himalayas. Then we have this portion of Western Himalayas. Where we have the greater Himalayas, the lesser Himalayas, and the Shivalik. Then, यहाँ पे continue कर रहा है नेपाल में, भूटान में, but we are studying about the physiographic divisions of India only, not Nepal and Bhutan.
तो हमने यहाँ पे कलरिंग नहीं की है, बट द हिमालयस आर कॉन्टिन्यूस लाइक दिस. इन बिटवीन अगर कोई रिवर आती है तो वहीं पर डिसकॉन्टिन्यूटी आपको मिलती है, लाइक लेफ्ट बैंक, इंपॉर्टेंट लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज ऑफ रिवर गंगा, देन वी हैव इंडस एक्सेट्रा यहाँ पे, तो एंड द ट्रिब्यूटरीज ऑफ इंडस एक्सेट्रा, तभी इसमें डिसकॉन्टिन्यूटी है. अदरवाइज अगर हम नॉर्थ ईस्ट में आए तो यहाँ पे सिक्किम एंड दार्जिलिंग पोर्शन ऑफ वेस्ट बंगाल में अगेन वी विल फाइंड वेस्टर्न ईस्टर्न हिमालयस, एंड देन द कॉन्टिन्यूएशन ऑफ वेस्टर्न हिमालयस हेयर आर द ईस्टर्न हिमालयस. एंड देन यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश में हमने पढ़ा था डाफला, मिरी, अबोर, मिशमियन, पटकाईबम एंड नागा हिल्स, बरेल हिल्स एंड एक्सेट्रा, त्रिपुरा हिल्स, मणिपुर हिल्स. फिर हमने ये भी देखा था गाइस कि मेघालय की जो यहाँ पे हमारी हिल्स हैं, गारो खासी, जयंतिया, ईस्ट, वेस्ट, ये सब हमारी हिली रेंजेस हैं. ऑल्दो दे आर नॉट ए पार्ट ऑफ द हिमालयस, वो फिजियोग्राफिकली आपका पेनिनसुलर प्लेटू का पार्ट है, और यहाँ पे दे आर सेपरेटेड बाय द मेन पेनिनसुलर प्लेटू बाय अ मालदा फॉल्ट, जिसके बारे में जब हम लोग पेनिनसुलर प्लेटू डिस्कस करेंगे वी विल बी डिस्कसिंग देयर हाउ कम दे आर नॉट ए पार्ट ऑफ हिमालयस एंड व्हाई दे आर ए पार्ट ऑफ पेनिनसुलर प्लेटू. फाइन, आज के लेसन में वी आर फर्स्ट कंसर्न विद, लेट मी रेज दिस थिंग. आज के लेसन में दिस वॉज अ ब्रीफ ओवरव्यू वॉट वी हैड डिस्कस्ड इन आवर प्रीवियस लेसन डे बिफोर यस्टरडे, सो यू कैन गो थ्रू इट अगेन इफ यू विश टू. आज के लेसन में वी आर कंसर्न विद द नॉर्दर्न इंडियन प्लेन्स फर्स्ट. तो ये जो पोर्शन है पर्पल कलर पोर्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं, दिस वन वी आर गोइंग टू डिस्कस फर्स्ट, ये हम लोग पहले डिस्कस करने वाले हैं. द गैंगेटिक प्लेन, यहाँ पे मेंशन है गैंगेटिक प्लेन, ऑल्दो हम लोग गंगा ब्रह्मपुत्र, इंडो गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन भी कहते हैं इसको, बिकॉज यहाँ पे इंडस रिवर का जो पोर्शन है, जो कुछ उसकी ट्रिब्यूटरीज है, रावी ब्यास एक्सेट्रा, तो यहाँ पे भी प्लेन एरिया पाया जाता है. इट इज नॉट टेक्निकली, इट इज टेक्निकली सेमी एरिड रीजन, बट येस यहाँ पे भी अच्छी खासी रेनफॉल होती है एंड इरीगेशन इज देयर, तो ये लिटिल बिट पोर्शन हेयर इज ऑल्सो कमिंग अंडर द प्लेन एरिया. तो ये इंडो प्लेन हो गया, देन दिस इज द गैंगेटिक प्लेन, एंड देन हेयर वी हैव दिस ब्रह्मपुत्र, यहाँ से ब्रह्मपुत्र यहाँ से निकल रही है रिवर चेमायुंगडुंग ग्लेशियर इन तिब्बत, एंड देन यहाँ से नामचा बारबा से सिमटैक्चुअल बेंड लेकर के इट इज फ्लोइंग लाइक दिस इन असम, एंड देन इस तरह से बांग्लादेश में आते हुए पद्मा मेघना बनते हुए दे मर्ज विद द बे ऑफ बंगाल. तो ये जो पोर्शन हो गया दिस इज ब्रह्मपुत्र प्लेन. फाइन, तो इंडो गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन वी कॉल इट. तो ये एक ब्रीफ ओवरव्यू हो गया है, हम लोग इसको डिस्कस करने वाले हैं. अभी तक आपको कोई डाउट है गाइस? मोस्ट प्रोबेबली यस, कल से तो डेली है क्लासेस, फ्रॉम टुमारो मतलब आज से लेकर के डेली क्लासेस है टिल फ्राइडे, देन आई विल टेक अ डे ऑफ ऑन सैटरडे एंड संडे, टू डेज ऑफ, एंड देन वील कंटिन्यू अगेन ऑन मंडे. फाइन, तो मैं आज का लेसन आप पहले कंटिन्यू करिए, देन वील बी डिस्कसिंग, मतलब हम कंटिन्यू करेंगे डिस्कसिंग द सेम थिंग, द टॉपिक टुमारो 6 PM. फाइन, ओके. अभी तक आप लोगों को कोई डाउट नहीं है, आप लोगों को क्लियर लेसन दिख रहा है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग. दिस इज अ हैंड ड्रॉन मैप, नॉट अप टू स्केल, सो नेवर माइंड, बट आप इसको देख सकते हैं, इस तरह से आप मैप प्रैक्टिस कर सकते हैं. मैंने ये मैप यहाँ पे इसलिए लिया है बिकॉज इससे अर्लियर जो थीमेटिक मैप था हमारा, वो बहुत लोगों को बहुत बार कन्फ्यूजिंग लगता है, बहुत बार लोग डर जाते हैं देख के कि ठीक है छोड़ो चलो देख लिया टाइप्स, बट दिस इज अ थीमेटिक मैप. यहाँ पे ये सिर्फ आप देख सकते हैं कि मैंने इतना ही पोर्शन, जितना पोर्शन कंसर्न है हम उससे उतना ही ड्रॉ किया है. दिस इज ड्रॉन ऑन एन A4 शीट पेपर, पेन पेंसिल से सिंपल ड्रॉइंग की गई है. यहाँ पे आप भी इस तरह के प्रैक्टिस मैप्स बना सकते हैं अपनी टेक्स्ट बुक में या फिर अपनी नोट्स कॉपी में. एंड वॉट यू कैन सी हेयर, इससे आपके कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर हो जाते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल दिस मैप इज नॉट अप टू स्केल, यहाँ पे मैंने सिर्फ एक सिंपल डूडल बनाया है. आप देख सकते हैं कि दिस इज इंडस रिवर, ये जो लाइन जा रही है हमारी, ये इसको आप पूरा देखेंगे तो ये इंडस रिवर है. क्यों आप इसे क्यों इस तरह से बना सकते हैं, बिकॉज ये तिब्बत से निकल रही है, देन इंडिया में भी फ्लो कर रही है जे एंड के एन में, एंड देन पाकिस्तान में जा रही है, तो दिस इज ऑब्वियसली डिपिक्टिंग द इंडस रिवर. हेयर वी हैव द नॉर्दर्न माउंटेन्स, जो हिमालयन माउंटेन्स हैं, और ये एरो मैंने इस तरह से क्यों बनाया है, बिकॉज डायरेक्शन है, ओरिएंटेशन है माउंटेन्स की लाइक दिस, तो ये सेम यहाँ पे भी इसी तरह से कॉन्टिन्यू हो रहा है लाइक दिस. फाइन, ये यहाँ पे माउंटेन रेंजेस हैं हमारी, दे आर कॉन्टिन्यूइंग हेयर लाइक इन दिस मैनर. देन वॉट आई हैव लोकेटेड, नेक्स्ट थिंग वी हैव, थोड़ा सा जब हम साउथ आते हैं द नॉर्दर्न माउंटेन के, वी हैव पंजाब हरियाणा प्लेन. देखिए पंजाब हरियाणा थोड़ा सा लोकेशन इसका आप समझ सकते हैं कि हैंड ड्रॉन मैप है तो थोड़ा सा ऑफ लोकेशन हो गई इसकी, बट दिस इज पंजाब हरियाणा प्लेन. एंड हेयर वी हैव अपर गंगा प्लेन, जो आपका वेस्टर्न यूपी का पोर्शन हो जाता है, दिस इज अपर गंगा प्लेन.
देन वी हैव मिडिल गंगा प्लेन, बिहार का और ईस्टर्न यूपी का पोर्शन हो जाता है, लिटिल बिट झारखंड एज वेल, एंड हेयर वी हैव द लोअर गंगा प्लेन जो हमारा वेस्ट बंगाल का पोर्शन हो जाता है, एंड थोड़ा सा ब्रह्मपुत्र प्लेन इधर से आ रहा है, लिटिल बिट ऑफ सिक्किम एंड नॉर्दर्न वेस्ट बंगाल दिस पोर्शन इज हैविंग, तो इन इंडिया देन इट दे ऑल आर गोइंग इन टू बांग्लादेश, तो वी आर नॉट कंसर्न विद दैट पोर्शन. अभी हम लोग बिकॉज ड्रेनेज सिस्टम नहीं स्टडी कर रहे हैं, वी आर पर्टिकुलरली डिस्कसिंग द फिजियोग्राफिक डिविजन ऑफ इंडिया. तो यहाँ पे फिजियोग्राफी पे क्या असर पड़ रहा है इन रिवर्स का, वी आर डिस्कसिंग दोज. तो दिस इज ब्रह्मपुत्र प्लेन. यहाँ पे पंजाब हरियाणा में तो गंगा रिवर जा नहीं रही है, पंजाब हरियाणा में जा रही है, ट्रिब्यूटरीज नॉट इन हरियाणा बट इन पंजाब, वी हैव ट्रिब्यूटरीज ऑफ रिवर इंडस, दैट इज वाई वी हैव प्लेन एरिया ओवर हियर एज वेल. देन वी हैव दिस पोर्शन इन राजस्थान जिसको हम राजस्थान प्लेन भी बोलते हैं, ऑल दो दिस इज इधर का पोर्शन तो है इतना पोर्शन जितना मैंने शेड किया है इधर, यहाँ पे द नॉर्थ वेस्टर्न पोर्शन दिस इज कम्प्लीटली एरिड रीजन है, बट ये पोर्शन जो इतना हुआ दिस इज सेमी एरिड. ये सेमी एरिड के जो मैं अभी इनसर्कल कर रही हूँ दिस इज सेमी एरिड पोर्शन, ये सेमी एरिड के पोर्शन में आ जाता है आपका, बट वी कॉल इट एज प्लेन ऑल्सो, प्लेन भी हम उसको बुलाते हैं. तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इंडस की ट्रिब्यूटरीज है, रावी ब्यास सतलुज एक्सेट्रा, हेयर नॉट सॉरी यहाँ नहीं था, ये जम्मू कश्मीर है, यहाँ है रावी ब्यास सतलुज यहाँ पे आ रही है. देन वी हैव अपर गंगा प्लेन, ऑल द लेफ्ट बैंक एंड द राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज ऑफ रिवर गंगा. अभी आपको उस पर जाने की जरूरत नहीं है, आप बस याद रखिए कि यहाँ पे इस तरह से उत्तराखंड से ओरिजिनेट करके गंगा रिवर इस तरह से फ्लो कर रही है, एंड वी हैव द लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज एंड वी हैव द राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज. चंबल वगैरह यहाँ पे यमुना की ट्रिब्यूटरीज है, यहाँ यमुनोत्री से यमुना नदी निकली, दिस इज चंबल एक्सेट्रा, ठीक है, चंबल बेतवा सोन केन ये सब रिवर्स यहाँ से जा रही है, दिस इज है दामोदर अगेन इंपॉर्टेंट राइट बैंक ट्रिब्यूटरी एंड मर्जिंग विद गोइंग इन टू वेस्ट बंगाल, मर्जिंग विद ब्रह्मपुत्र है नोन एज जमुना रिवर एंड देन फाइनली पद्मा मेघना बन के बे ऑफ बंगाल में जा रही. तो ये जितना भी पोर्शन है जहाँ पे रिवर जा रही है इट इज कॉल्ड एज द प्लेन एरिया है ये, फाइन. तो चलिए मैं इसको इरेज कर लेती हूँ, एंड इस तरह का मैप आई रिक्वेस्ट यू कि काइंडली यू कैन एक पेन एंड पेपर की ज़रूरत है बस, आप ड्रॉ करिए एंड रिविजन पर्पज के लिए दीज काइंड ऑफ मैप्स आर रियली वेरी गुड. चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आई हैव इरेज्ड दिस सो दैट फ्यूचर रेफरेंस के लिए मुझे मैप क्लियर नजर आए. अभी तक आप लोगों को कोई डाउट नहीं है गाइज? ओके, सो मैनी ऑफ यू आर टेलिंग मी दैट यू आर प्रिपेयरिंग फॉर नेक्स्ट ईयर, फाइन. आप लोगों के लिए मेरी यही सजेशन है गाइस, आप लोग एनसीईआरटी पहले गो थ्रू करिए, 6th से लेके 12th तक सारे सब्जेक्ट्स की, जीएस सब्जेक्ट्स जितने भी हैं काइंडली गो थ्रू द सिलेबस एटलीस्ट वंस. सिलेबस आपने सामने रखिए, एनसीईआरटी कवर करिए, देन 2-3 महीने में जब आपकी एनसीईआरटी कवर हो जाएंगी, 3-4 महीने टेक वट एवर यू वॉन्ट, बट ट्राई टू फिनिश इट विद इन 5-6 months एंड देन यू कैन स्टार्ट विद द करंट अफेयर पोर्शन, सो दैट यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट वट एग्जैक्टली आपको पढ़ना क्या है, what exactly you have to study. तो जब NCERTs आपकी go through हो जाएंगी, the static portion will be solid, solid enough for you in your brain. You will be able to, decipher what exactly is mentioned in your Hindu paper or in your magazines, in the PIB analysis, in the current affair booklets, etc. Okay, चलिए. Now let's have a look at the formation of Indo-Gangetic Brahmaputra plain. Fine. चलिए अभी हम लोग आपके बाकी प्रिपरेशन रिलेटेड क्वेश्चंस को साइडलाइन करते हैं गाइस, लेट अस कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस थिंग, बिकॉज अगर ये लेसन आपका कंप्लीट हो जाएगा तो द वन बिग चैप्टर फ्रॉम योर 9th and 11th ज्योग्राफी एनसीईआरटी दिस विल बी कवर्ड. ओके, तो लेट अस डिस्कस दिस थिंग फर्स्ट एंड योर क्वेश्चंस रिलेटेड टू द प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी विल बी टेकिंग अप सम सेपरेट लेसन समडे वेयर विल बी डिस्कसिंग दिस थिंग. अभी हम लोग इस टॉपिक को कवर कर लेते हैं, फाइन. So let us concentrate on the formation of Indo-Gangetic Brahmaputra plain. मैंने आपको Indo-Gangetic and Brahmaputra plain के बारे में पूरा बता दिया है कि ये तीन प्लेन से I refer what? This portion I am referring to. Fine. तो आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसे कि मैं किस इंडिया में किस पोर्शन की बात कर रही हूँ when I am talking about Indo-Gangetic and Brahmaputra plain. So guys, इसकी अभी हम formation के बारे में study करने वाले हैं कि ये बना कैसे. जैसे हमने हिमालयस जब पढ़ा था तो हिमालयस में सबसे पहले हमने देखा था कि हिमालयस हमारे बने कैसे, तो उसी तरह से ये बना कैसे. तो द फॉर्मेशन ऑफ इंडो गैंगेटिक प्लेन इज क्लोजली रिलेटेड टू द फॉर्मेशन ऑफ हिमालयस, ठीक है. हिमालयस की फॉर्मेशन से काफ़ी ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड है, मैंने आपको बताया था
इन द लास्ट लेसन, जैसे इंडियन प्लेट है ये, दिस इज यूरेशियन प्लेट, इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई, देन नेक्स्ट डायग्राम ये है, इंडियन प्लेट इस तरह से हो गई करीब, इट केम अंडर दिस यूरेशियन प्लेट एंड यहाँ पे फोल्डिंग हुई, फोल्डिंग की वजह से बन गए हमारे हिमालयाज, ठीक है, जितनी फोल्डिंग हुई उतनी लेयर्स बनती गई, ट्रांस हिमालयाज, ग्रेटर हिमालयाज, लेसर हिमालयाज, शिवालिक, जितनी फोल्डिंग थी उतनी माउंटेन रेंजेस पैरेलल बनती चली गई एंड यहाँ पे इंडियन प्लेट थोड़ा सा सबडक्शन हो गया अंडर द यूरेशियन प्लेट, तो उसकी वजह से यूरेशियन प्लेट थोड़ी सी उसकी हाइट बढ़ गई, ऑल्टीट्यूड बढ़ गया एंड हेयर वी हैव द फॉर्मेशन ऑफ तिब्बतन प्लाटू, तिब्बतन प्लाटू बन गया इस पोर्शन में यूरेशियन प्लेट जहाँ पे उसके एकदम एज पे, फाइन। तो ये जो पोर्शन रह गया हमारा, दिस पोर्शन, दिस एंड पोर्शन, नॉट एग्जैक्टली द एंड पोर्शन, इंडियन प्लेट का मिडिल पोर्शन जो था दैट बिकेम द प्लेन एरिया। सो वट एग्जैक्टली वी आर गोइंग टू स्टडी, जो मैंने अभी आपको इन शॉर्ट आई ट्राई टू एक्सप्लेन यू बिल्कुल ले मैन टर्म्स में, फॉर्मेशन ऑफ इंडो गैंगेटिक ब्रह्मपुत्र ट्रो। गाइज अगर आप लोग ग्राफ बनाते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा, इफ दिस इज अ ग्राफ, तो इस तरह से अगर आपने ग्राफ बनाया है या फिर ओके इसी तरह से ग्राफ बनाया है इन केस, तो दिस इज द क्रेस्ट पोर्शन एंड दिस इज द ट्रो पोर्शन, जो ऊपर वाला पोर्शन हुआ दैट इज क्रेस्ट एंड जो अंदर चला गया और जो नेगेटिव साइड में आ गया दैट इज द ट्रो पोर्शन। सिमिलरली ज्योग्राफी में इसको एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन भी बोलते हैं, ठीक है ना, एंटीक्लाइन एंड सिंक्लाइन, सो दिस इज सिंक्लाइन, दिस इज एंटीक्लाइन, ठीक है। तो उसी तरह से द रिवर्स विच आर प्रीवियसली फ्लोइंग इन टू द टेथिस सी, यहाँ पे टेथिस सी थी, हेयर वी हैड पांजिया, पांजिया का जो नॉर्दर्न मोस्ट पोर्शन था, या दो पार्ट्स में था पांजिया, पांजिया वॉज अ बिग लैंड मास, तो नॉर्दर्न मोस्ट पोर्शन वॉज द लॉरेशिया एंड द सदर्न मोस्ट वॉज द गोंडवाना लैंड, बीच में था टेथेसी, अगेन आई एम ड्रॉइंग इन दैट पोर्शन, आई गेस आप लोगों को विजिबल नहीं है, लेट मी टेक एन इरेजर एंड इरेज दिस थिंग सो दैट आप लोगों को समझ में आ जाए कॉन्सेप्ट इजिली। गाइज इन केस यू हैव एनी डाउट इन दिस पोर्शन काइंडली लेट मी नो सो दैट आई कैन मेक यू अंडरस्टैंड दिस थिंग, अदरवाइज वी कैन कॉन्टिन्यू। तो जैसे पांजिया था, दिस वॉज अ पांजिया, पांजिया लॉरेशिया एंड गोंडवाना लैंड, इन बिटवीन वी हैड टेथिसी, तो गोंडवाना लैंड में इधर था हमारा यूरेशियन प्लेट एंड देन गोंडवाना लैंड में वी हैड द इंडियन प्लेट, तो इंडियन प्लेट इस तरह से नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जाता चला गया, अभी हम नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में है बट अर्लियर वी वर इन द साउदर्न हेमिस्फेयर, ठीक है, अबाउट 2.5 मिलियन ईयर्स अगो वी वर इन द साउदर्न हेमिस्फेयर, तो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में हम आते गए आते गए आते गए एंड दिस लेड टू द फॉर्मेशन ऑफ कन्वर्जेंस की वजह से बन गए हिमालयाज, हिमालयस बन गए एंड द रिवर्स विच आर प्रीवियसली फ्लोइंग इन टू द टेथेसी, कुछ रिवर्स थी जो इंडियन प्लेट की कोलिजन से पहले ही टेथेसी में फ्लो करती थी, तो इन रिवर्स को एंटीसीडेंट रिवर्स बोलते हैं, ठीक है, बिफोर इंडियन प्लेट कोलाइडेड विद द यूरेशियन प्लेट और द कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट प्लेट टेक्टोनिक्स, ये थ्योरी का नाम है जो हमने डिस्कस किया है इन आर डे बिफोर यस्टरडेज लेसन, दैट इज वाई एम कॉन्टिन्यूसली रेफरिंग टू दैट लेसन, काइंडली रेफर टू दैट बिकॉज इन एवरी लेसन आई वोंट बी एबल टू एक्सप्लेन दिस थ्योरी इतना डिटेल में, वी हैव टू कॉन्टिन्यू विद आर नेक्स्ट टॉपिक। तो ये एग्जैक्टली साक्षी ने सही बोला, द डिस्टेंस बिटवीन देम इज नोन एज वेवलेंथ, बट अभी हम लोग ज्योग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं गाइज। तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बारे में मैंने डे बिफोर यस्टरडे एंड उससे पहले वाले लेसन में काफ़ी डिटेल डिस्कशन किया है बिकॉज आई न्यू दैट ये थ्योरी बार बार आने वाली है, तो यू कैन गो थ्रू दैट टॉपिक। अभी हम लोग देखते हैं कि जो ये रिवर्स थी जो टेथिसी में फ्लो करती थी, अब वो काफ़ी ज़्यादा सेडिमेंट्स कैरी करती थी, ठीक है, दे डिपॉजिटेड एंड दे डिपॉजिटेड दिस ह्यूज अमाउंट ऑफ सेडिमेंट इन द टेथिस जियोसिंक्लाइन, जियोसिंक्लाइन मतलब कि जो मैंने भी आपको बताया था एंटीक्लाइन एंड सिंक्लाइन, तो एंटीक्लाइन था ये, दिस इज द सिंक्लाइन, फाइन। तो इस पोर्शन में सेडिमेंट्स डिपॉजिट करते गए करते गए करते गए करते गए। नाउ हिमालयस आर फॉर्म्ड आउट ऑफ दी सेडिमेंट्स, ये जब हमने पर्टिकुलरली सारे हिमालयस के बारे में पढ़ा था डिफरेंट रेंजेस के बारे में, तो वी हैड डिस्कस दिस थिंग कि हिमालयस इन्हीं सेडिमेंट्स से बने हैं, फोल्डिंग तभी तो हुई, तो दे वर अपलिफ्टेड फोल्डेड एंड कंप्रेस ड्यू टू द नॉर्दर्न मूवमेंट ऑफ द इंडियन प्लेट, द सेम थिंग जो अभी आई हैड एक्सप्लेन टू यू। नाउ द नॉर्दर्न मूवमेंट ऑफ दिस इंडियन प्लेट ऑल्सो क्रिएटेड अ ट्रो टू द साउथ ऑफ द हिमालयाज, अगेन ट्रो माने ये चीज नीचे वाली चीज, सो दिस इज बिकॉज ऑफ द डिपोजिशनल एक्टिविटी। नाउ ड्यूरिंग द इनिशियल स्टेजेस ऑफ द अपलिफ्टमेंट ऑफ द सेडिमेंट्स, जब सेडिमेंट्स इनिशियली पहले डिपॉजिट हो रहे थे देन अपलिफ्ट हो रहे थे, द ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रिवर्स दे चेंज देयर कोर्सेज सेवरल टाइम्स, रिवर्स अपना रास्ता बदलती रहती हैं, दे वर रिजुविनेटेड ईच टाइम, हर बार
नए रास्ते पे वो उसी तरह से फ्लो करती हैं। तो परपेचुअली हम लोग ये चीज़ देखते हैं गाइस कि जो हिमालयन रिवर्स हैं दे आर इन स्टिल इन देयर यूथफुल स्टेजेस इफ यू कंपेयर इट टू द रिवर्स ऑफ द पेनिनसुलर इंडिया। पेनिनसुलर इंडिया की रिवर्स अगर हम लोग कंपेयर करते हैं तो हिमालयन रिवर्स आर स्टिल इन देयर यूथ स्टेजेस, यंग स्टेजेस में है। हिमालयन पीक्स आर स्टिल इन देयर यंग स्टेजेस बिकॉज द वैलीज आर डीप, द पीक्स आर वेरी वी हैव वी शेप्ड वैलीज, वी हैव वी शेप्ड पीक्स, बट इफ़ यू कंपेयर इट टू द पेनिनसुला जो ओल्डर लैंड मास है इंडिया का बिफोर 2.5 मिलियन ईयर्स अगो ऑल्सो इट वॉज लाइक दिस द सेम इट वॉज, तो वो राउंडेड पीक्स हैं, माउंटेन्स की हाइट ज़्यादा नहीं है, द रिवर्स दे डू नॉट कैरी दैट मच ऑफ सेडिमेंट्स एंड मियंडरिंग नहीं होती, तो ऑल दीज आर फीचर्स ऑफ पेनिनसुलर माउंटेन्स एंड पेनिनसुलर रिवर्स। ठीक है, तो ये एक कंपैरेटिव एनालिसिस होता है हिमालयन रिवर्स का, हिमालयन माउंटेन्स का विद पेनिनसुलर रिवर्स एंड पेनिनसुलर माउंटेन्स। दैट इज़ वाई आई एम सेइंग इट दैट यहाँ पे जो हिमालयन रिवर्स हैं दे आर परपेचुअली इन द यूथ स्टेज, इन देयर यूथ स्टेज, एंड फ्लूवियल लैंडफॉर्म्स मतलब कि डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स होते हैं जो रिवर्स सेडिमेंट्स कैरी करती हैं, डिपॉजिट करती चली जाती हैं, उसकी वजह से जो लैंडफॉर्म बनते हैं, फर्टाइल लैंडफॉर्म बनते हैं, दे आर नोन एज फ्लूवियल लैंडफॉर्म्स। फाइन, नाउ दिस रीजुविनेशन, ये जो रिवर अपना कोर्स बदलती चली जाती हैं एंड स्टिल दे आर रीजुविनेटेड ईच टाइम, दिस इज एसोसिएटेड विद इंटेंस हेडवर्ड एंड वर्टिकल डाउन कटिंग ऑफ द सॉफ्ट स्ट्रेटा। सॉफ्ट स्ट्रेटा है तो तरह तरह से वो उसको ब्रेक करता चला जाता है, एंड दिस इज द सॉफ्ट स्ट्रेटा मतलब जो ऊपर की लेयर है यहाँ पे जो माउंटेन्स हैं जिनको कट करके रिवर फ्लो करती है, तो जो अपर लेयर है, सॉरी आई विल ड्रॉ इट हियर, द अपर लेयर इज रियली वेरी सॉफ्ट एंड जो बेड रॉक है दिस इज वेरी हार्ड, तो रिवर्स अगर फ्लो करती हैं तो इस लेयर को कट करते हुए सेडिमेंट्स को कैरी करते हुए दे फ्लो। ठीक है ना, तो हेडवर्ड इरोजन एंड वर्टिकल इरोजन ऑफ द रिवर वैली इन द इनिशियल स्टेजेस, लैटरल इरोजन, ये डिफरेंट टाइप के इरोजन है, आप बस इनके नाम याद रखिए। डिफरेंट तरीके से जब पानी टकराता है अपर लेयर ऑफ द स्ट्रेटा से तो वो किस तरह से स्ट्रेटा से सेडिमेंट्स को निकालता है, ये वही चीज़ है। हेडवर्ड इरोजन, वर्टिकल इरोजन ऑफ द रिवर वैली इन द इनिशियल स्टेजेस, इनिशियल स्टेजेस में हेडवर्ड इरोजन एंड वर्टिकल इरोजन है, लेटर स्टेज में वी हैव लैटरल इरोजन, एंड इसकी वजह से बहुत सारे कॉन्ग्लोमरेट्स आते हैं। कॉन्ग्लोमरेट्स का मतलब होता है कि डिफरेंट टाइप ऑफ सेडिमेंट्स, डेट्राइटस है, रॉक डेब्री है, सिल्ट है, क्ले है, सैंड है, एवरीथिंग दे कैरी अलॉन्ग विद देमसेल्फ डाउन स्लोप। डाउन स्लोप मतलब कि यहाँ पे हिल से, हिली पीक से जहाँ ओरिजिन हो रहा है रिवर का, वो तरह तरह का इरोजन, इनिशियली इट कॉजेज हेडवर्ड एंड वर्टिकल इरोजन, लेटर स्टेज में इट कॉजेज द लैटरल इरोजन। फाइन, तो वो तरह तरह का इरोजन करते हुए कॉन्ग्लोमरेट्स को लेके कैरी करती हुई नीचे आ गई, अभी ये वैली में आ गई है रिवर। नाउ हेडवर्ड इरोजन इज एट द ओरिजिन ऑफ द स्ट्रीम चैनल, कॉजेज द ओरिजिन टू मूव बैक अवे फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ द स्ट्रीम फ्लो, कॉजेज द स्ट्रीम चैनल टू लेंथन, एंड दीज कॉन्ग्लोमरेट्स आर डिपॉजिटेड इन द डिप्रेशन, जो अभी मैंने डिप्रेशन बताया था आपको, ये वाली चीज, ये कॉन्ग्लोमरेट्स यहाँ से आए रिवर के साथ कैरी होते हुए और यहाँ पे आकर के दे गॉट डिपॉजिटेड, that is at the base of the geosyncline where we have the hard crystalline rock, hard rock ke upar pe ja kar ke ye sediments baith gaye. Okay, you have some questions, yes you can ask me in between guys, I'll be taking up your questions one by one. A4 gaming is having one question, you can ask me. So ye convergent boundary where was I, okay, so I was here, these conglomerates deposited in the depression, दिस इंडो गैंगेटिक ब्रह्मपुत्र डिप्रेशन या ट्रो कहते हैं जिसको, या फिर सिंक्लाइन कहते हैं, तो द बेस ऑफ द जियो सिंक्लाइन इज रियली वेरी हार्ड एंड क्रिस्टलाइन रॉक, एंड दिस इज बिटवीन द पेनिनसुलर इंडिया एंड द कन्वर्जेंट बाउंड्री, जो अगेन लेट मी यूज द इरेजर हेयर, लेट मी गो बैक टू दिस वन डायग्राम, आई फॉरगॉट टू इंक्लूड दिस डायग्राम हेयर, आई विल चेक दिस डायग्राम, आई फॉरगॉट टू इंक्लूड दिस डायग्राम, that is why I had to come up with this here. So we had this thing here. This diagram, as you can see, ये आप देख सकते हैं जो पेनिनसुलर इंडिया का पार्ट है अभी भी, this portion, this much portion. ये पेनिनसुलर इंडिया है आज के टाइम में भी, दिस इज द पेनिनसुलर इंडिया, फिर ये धीरे धीरे नॉर्थवर्ड, ये इक्वेटर से साउथ में है, वी आर स्टिल इन द सदर्न हेमिस्फीयर अबाउट 2.5 मिलियन ईयर्स अगो, 71 मिलियन ईयर्स अगो, देन धीरे धीरे मूवमेंट शुरू हुई एंड हेयर वी आर राइट नाउ, ये अभी इंडिया की पोजिशन है। ठीक है,
यहाँ बन गए हिमालयाज, नॉर्दर्न इंडियन, ग्रेटर नॉर्दर्न इंडियन हिमालयाज, देन वी हैव द नॉर्दर्न इंडियन प्लेन्स ओवर हेयर, और ये जो पोर्शन है हमारा, दिस इज द पेनिनसुलर इंडिया राइट नाउ, फाइन. तो ये दिस डायग्राम आई वॉन्ट यू ऑल टू गो थ्रू, ये आपके एनसीईआरटीज में बना हुआ है, काइंडली गो थ्रू दिस थिंग. सो अभी हम अभी का अपना प्रेजेंटेशन से कंटिन्यू करते हैं. यहाँ हमने देख लिया था, नाउ न्यू और रिवर्स एंड मोर अलूवियम. अभी तक किसी को कोई डाउट है गाइस, सो यू कैन आस्क मी. सो न्यू रिवर्स एंड मोर अलूवियम. So guys, the raising of Himalayas and subsequent formation of glaciers, they gave way to many rivers, gave rise to many new rivers. जो भी हमने पढ़ा कि हमारी फिजियोग्राफी में जो चेंजेस आए उसकी वजह से बहुत सारी नई रिवर्स को रास्ता मिला, एंड अलॉन्ग विद द ग्लेशियल इरोजन, ग्लेशियल लैंडफॉर्म्स जो थे इन द पीक्स ऑफ हिमालयाज, उनके साथ साथ वो और अलूवियम कैरी करती हुई और ज़्यादा कॉन्ग्लोमरेट्स बनाती हुई, डिप्रेशन जो था, डिप्रेशन मतलब कि ये वाला पोर्शन, उसमें फर्दर डिपॉजिट्स बनाते चले गए. सो विद द एक्यूमुलेशन ऑफ मोर एंड मोर सेडिमेंट्स, जितने ज़्यादा कॉन्ग्लोमरेट्स आते गए, द टेथी सी स्टार्टेड रिसीडिंग विद द पैसेज ऑफ टाइम. दिस डिप्रेशन वॉज कम्प्लीटली फिल्ड विद अलूवियम. मैंने यहाँ पे जो आपको ये फिल्ड डिप्रेशन बनाया है, ये वही स्टेज है. यहाँ पे अलूवियम था, फर्टाइल सॉइल, ग्रेवल था, रॉक डेब्री था, टेथी सी पूरी तरह से पीछे हट चुकी थी, एंड देयर वॉज अ फॉर्मेशन ऑफ मोनोटोनस एग्रीडेशनल प्लेन. ठीक है, एक मोनोटोनस मतलब कि एक तरह का सिंपल फर्टाइल प्लेन ये बन चुका था. मोनोटोनस मतलब कि दिस वॉज कम्प्लीटली अ फीचरलेस टोपोग्राफी, कुछ भी फीचर ऐसा इसका खास नहीं था, कोई एलिवेशन नहीं थी, कोई डिप्रेशन नहीं था, कोई यहाँ पे एज सच फ्रीक्वेंटली चेंजेस नहीं आ रहे थे. एग्रीडेशनल प्लेन मतलब कि द प्लेन फॉर्म ड्यू टू डेपोजिशनल एक्टिविटी विच इज कैरेक्टराइज बाई इट्स हाई फर्टिलिटी. एंड इंडो गैंगेटिक प्लेन इज अ मोनोटोनस एग्रीडेशनल प्लेन फॉर्म ड्यू टू फ्लूवियल डिपोजिशन. फ्लूवियल मतलब कि जो सेडिमेंट्स, फ्लूवियल मीन्स कि जो सेडिमेंट्स बनते चले गए हैं. एक होता है फ्लूवियल, एक होता है इरोजनल. इरोजनल मतलब कि बिकॉज ऑफ इरोजन, एक जगह से इरोजन होती है और एक जगह जाके डिपोजिशन होती है. तो जिधर से इरोजन हुई, दैट इज नोन एज इरोजनल प्लेन या फिर इरोजनल फिजियोग्राफी. और जिधर डिपोजिशन हुई, दैट प्लेन और दैट एरिया इज नोन एज फ्लूवियल फिजियोग्राफी और द फ्लूवियल एरिया. एंड पर्टिकुलरली ये काफ़ी रिवर की सेडिमेंट्स कैरी करते हैं, रिवर ही सेडिमेंट्स कैरी कर रही है. दिस इज नॉट डन बाई एनी विंड और एनी अदर नेचुरल सोर्सेज, ये रिवर की वजह से है, हेंस दिस पोर्शन इज फर्टाइल ऑल्सो. नाउ अपर पेनिनसुला में जो नॉर्दर्न इंडियन प्लेन्स है, जस्ट यस एग्जैक्टली पेनी प्लेन. नाउ बट द स्पेलिंग इज नॉट राइट रोजन. यहाँ पे अपर पेनिनसुला जो है, अपर पेनिनसुला से मेरा मतलब है मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र का जो रीजन है, दे हैव ऑल्सो कॉन्ट्रीब्यूटेड टू द फॉर्मेशन ऑफ द प्लेन्स. ठीक है, क्योंकि बहुत सारी रिवर्स हैं, लाइक गंगा रिवर जिधर से फ्लो कर रही है, यहाँ पे वी हैड दिस डायग्राम. तो आप समझिए, दिस इज द ओरिजिन ऑफ गंगा रिवर एंड दिस इज द कोर्स ऑफ गंगा रिवर लाइक दिस. तो यहाँ पे यमुना रिवर इज ओरिजिनेटिंग समवेयर है, गंगोत्री से गंगा रिवर एंड यमुनोत्री नॉट फार अवे. यमुनोत्री से यमुना रिवर यहाँ पे आगे मर्ज कर रही है आगरा में, एंड यमुना के ट्रिब्यूटरीज हेयर वी हैव चंबल. तो ये ओरिजिनेट कर रही है इन मध्य प्रदेश. तो आप देख सकते हैं कि अपर पेनिनसुलर पोर्शन जो है, वहाँ पे गंगा रिवर की जितनी भी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, वो पेनिनसुलर इंडिया से ही आ रही है. तो यही मेरे कहने का मतलब है यहाँ पे. The upper peninsular rivers, they have contributed to the formation of plains, but to a very small extent. Kam hi, but yes, they have contributed to the formation of Ganga River and Ganga River plain as well. Now, aajkal ke time mein, aajkal means kuch hi million saal pehle, the depositional work of the three major river system, that is Indus, Ganga, Brahmaputra, have become predominant. And hence this arcuate मतलब arc like curve ऐसे या फिर like this curve plane is also known as Indo-Gangetic Brahmaputra plain. Why it is curved? It is like this. आप देख सकते हैं जो हमारे हिमालयस भी थे, let me draw it again.
It is like this. हिमालयस भी हमारे यहाँ पे कॉनकेव है. कन्वेक्स इन द मिडल एंड यहाँ पे सिमिलरली जो नॉर्दर्न इंडियन प्लेन्स भी हैं दे फॉलो द सेम कोर्स. दे आर आर्क लाइक. फाइन, यहाँ तक अभी किसी को डाउट नहीं है गाइस? नहीं, गुजरात के साइड में वी आर हेयर मनवीर, वी आर कंसर्न विद द फॉर्मेशन ऑफ हिमालयस, नॉट द फॉर्मेशन ऑफ माउंटेन. माउंटेन एंड हिल्स तो आपको साउथ इंडिया में भी नजर आते हैं. वी आर नॉट कंसर्न विद माउंटेन्स, वी आर कंसर्न विद द हिमालयस. तो अभी हम लोगों ने हिमालयस के बारे में डिस्कस किया था, आज भी थोड़ा सा और प्रीवियस लेसन में. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द माउंटेन्स. अभी हम लोग नॉर्दर्न इंडियन प्लेन, धीरे धीरे साउथ जाएंगे तो देन विल बी डिस्कसिंग अबाउट गुजरात एंड पेनिनसुलर प्लेटू एज वेल. फाइन, तो दिस वॉज द डिस्कशन. नाउ ये डायग्राम है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. सिंपल रे डायग्राम है, आप अपनी नोटबुक में या फिर जहाँ पे भी आप अपने नोट्स बनाते हैं, टेक्स्ट बुक में भी आप इस तरह का डायग्राम बना सकते हैं. यू मे फाइंड दिस डायग्राम इन मेनी ऑफ योर टेक्स्ट बुक्स एज वेल. तो ये क्रॉस सेक्शन है. क्रॉस सेक्शन किस तरह से है, यू कैन सी दिस इज द तिब्बतन प्लेटू. ओके, तो ये सी लेवल से इसकी, अगर इफ यू कंपेयर इट टू द सी लेवल, सी लेवल आप इधर बना लीजिए. पेनिनसुला प्लेटू इज ऑल्सो लिटिल बिट हाई. तो दिस इज सी लेवल. ये जो ग्रीन कलर का पोर्शन है यहाँ पे, दिस इज योर सी लेवल. तो आप उससे कंपेयर कर रहे हैं, तो दिस इज योर तिब्बतन प्लेटू, सी लेवल से थोड़ा सा ऊंचा. देन वी हैव द ग्रेटर हिमालयस और हिमाद्री. यहाँ पे ट्रांस हिमालयस भी हैं. ट्रांस हिमालयस इस तरह से बना लीजिए. फाइन, दिस इज योर ट्रांस हिमालयस. तो ट्रांस हिमालयस की हाइट लेसर हिमालय से थोड़ी सी ज्यादा है. देन वी हैव द ग्रेटर हिमालयस, सबसे ज्यादा हाइट है, ऑल्टीट्यूड सबसे ज्यादा है. देन वी हैव द लेसर हिमालयस और द हिमाचल पोर्शन. देन उससे थोड़ी सी कम हाइट है और ऑल्टीट्यूड है, वी हैव शिवालिक और द आउटर हिमालयस. देन जो जियो सिंक्लाइन का पोर्शन है, जहाँ पे फ्लूवियल डिपोजिशन की वजह से लैंडफॉर्म्स बने हैं, दिस इज योर इंडो गैंगेटिक प्लेन. दिस इज द बेस ऑफ जियो सिंक्लाइन मेड अप ऑफ हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक. हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक, ये हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक के ऊपर जो सेडिमेंट्स कैरी हुए उनकी डिपोजिशन से दिस आर्क शेप्ड प्लेन वी हैव. एंड देन वी हैव द पेनिनसुलर प्लेटू हियर. तो जो इंडिया के मैप पे हम लोगों ने देखा तो उसको एक तरह से ये क्रॉस सेक्शन है. आई गेस दिस थिंग इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू गाइज. तनु, दिस इज दिस योर क्वेश्चन दैट व्हाई देर इज नो रेनफॉल इन द राजस्थान. वी हैव दिस क्वेश्चन अंडर क्लाइमेट कैटेगरी. तो ये क्लाइमेट का क्वेश्चन है बेसिकली. अभी हम लोग फिजियोग्राफिक डिविजन ऑफ इंडिया डिस्कस कर रहे हैं, बट लेट मी इन्फॉर्म यू दैट दिस इज इंडिया का मैप ना. यहाँ पे जो साउथ वेस्ट मानसून आता है हमारा, अभी हम लोग आई वोंट बी एबल टू इलाबोरेट दिस थिंग मच, बट जो साउथ वेस्ट मानसून है उसकी डायरेक्शन इस तरह से है, लाइक दिस, एंड वन इज समवॉट लाइक दिस. फाइन, तो दैट इज वाई दो आर्म्स हैं यहाँ पे. वेस्टर्न कोस्ट पे बहुत अच्छी रेनफॉल होती है, बट वी हैव द वेस्टर्न घाट्स हियर, तो उसकी वजह से थोड़ी सी रेनफॉल रिस्ट्रिक्ट हो जाती है. तो इधर के पोर्शन में अच्छी रेनफॉल है, बट नॉट हेयर, ये लीवर्ड साइड हो जाता है. वी हैव नॉट मच ऑफ गुड रेनफॉल हेयर, बट नॉर्थ ईस्ट पोर्शन में अच्छी रेनफॉल होती है. देन दिस आर्म मूव्स हेयर लाइक दिस. तो अगेन दिस इज नॉट गोइंग हेयर बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ हिमालयस. तो इस पोर्शन में अच्छी रेनफॉल होती है, बट यहाँ तक आते आते क्लाउड्स में रेनफॉल जितना है या जितनी प्रेसिपिटेशन है, नॉट रेनफॉल, जितना प्रेसिपिटेशन है दैट इज ऑलमोस्ट ओवर. ह्यूमिडिटी बहुत कम होती चली जाती है बिकॉज ऑफ दिस पोर्शन इज ड्राई एंड सेमी एरिड एंड अगेन रिस्ट्रिक्टेड बाई मेनी माउंटेन रेंजेस. तो धीरे धीरे रेनफॉल इधर कम होती चली जाती है. फाइन, तो ये चीज एक ब्रीफ ओवरव्यू है, यही कॉन्सेप्ट नहीं है. क्लाइमेट के बहुत डीप कॉन्सेप्ट है, वील बी डिस्कसिंग वेन वील बी डिस्कसिंग द आफ्टर दिस टॉपिक. फाइन, नाउ we have features of indo ganga brahmaputra plain. let us discuss this thing. features of indo ganga and brahmaputra plain we have. so this is the largest alluvial tract of the world. world mein agar aap dekhe to kafi bada, comparatively dekhe to kafi bada alluvial tract hai, and jiska dimension hai 3200 kilometer from the mouth of river indus to the mouth of river ganga. and then indian sector of the plain counts for 2400 kilometer because the mouth of indus is not in india, tibet se aa raha hai wo.
तो इसीलिए इंडियन सेक्टर में अगर आप देखें, इंडिया में तो नॉर्दर्न इंडियन प्लेन का इतना 2400 किलोमीटर लेंथ है, एंड द नॉर्दर्न बाउंड्री इज वेल मार्क्ड बाय द शिवालिक्स, जैसा भी हमने पढ़ा था यहाँ पे, ये इंडो गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन है, तो इधर भी हैव द शिवालिक्स. देन द नॉर्दर्न बाउंड्री मार्क्ड बाय शिवालिक्स, सदर्न बाउंड्री इज वेवी इरेगुलर लाइन अलॉन्ग द नॉर्दर्न एज ऑफ द पेनिनसुलर इंडिया. यहाँ पे थोड़ी क्लियर डिमार्केशन है, बट इधर वी डोंट हैव एनी क्लियर डिमार्केशन, यहाँ पे थोड़ी वेवी लाइन है, हेयर वी हैव द पेनिनसुलर इंडिया. तो दिस इज द डायमेंशन ऑफ द इंडो गंगेटिक ब्रह्मपुत्र प्लेन. नॉर्थ में है शिवालिक, साउथ में है पेनिनसुलर प्लाटू. नाउ द नॉर्दर्न बाउंड्री तो हमने देख लिया बॉर्डर्स. वेस्टर्न बॉर्डर इज बाय द सुलेमान एंड किरतार रेंजेस, एंड ऑन द ईस्टर्न साइड द प्लेन्स आर बॉर्डर्ड बाय द पूर्वांचल हिल्स. फाइन. Now, the width of the plain varies from region to region. Different width hai, widest in the west, stretches for about 500 kilometer. Width decreases in the east. Width jo hai, east mein jaate jaate kam ho jaati hai. Idhar agar aap dekhenge, again I'll have to use an eraser. विड्थ अगर आप देखेंगे तो यहाँ इधर इस पोर्शन में कम है एज कम्पेयर टू दिस पोर्शन, यहाँ पे थोड़ी सी विड्थ ज्यादा है. ओके, कंपेरेटिवली. एंड द थिकनेस ऑफ द अलूवियम डिपॉजिट्स, मतलब आप सॉइल प्रोफाइल अगर इसकी देख रहे हैं तो थिकनेस कितनी है अलूवियम डिपॉजिट्स की, इट इज ऑल्सो वेरिंग फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. मैक्सिमम डेप्थ है अबाउट 6100 मीटर, नॉट यूनिफॉर्म, वेरीज ग्रेटली फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. I'm sorry guys, I'm little lost. What are you discussing? Stubble burning? आप लोग दिल्ली के पोल्यूशन पे डिस्कस कर रहे थे? Yes, exactly. A big reason is stubble burning in Punjab and Haryana. Also, vehicular pollution है. चलिए, the cones or the alluvial fans of the Kosi in the north and those of Son in the south, they exhibit greater alluvial thickness. जहाँ पे alluvial thickness ज़्यादा है वो है around Kosi river and the Son river. Fine. And intra-cone areas, they have relatively shallower deposits. बहुत ऐसी जगह है जहाँ पे deposits कम भी है. Then we have extreme horizontality of this monotonous plain. This is the chief characteristic. Monotonous plain के बारे में मैंने आपको बताया था. Extreme horizontality मतलब बिल्कुल भी यहाँ पे कुछ भी upliftment नहीं है, बिल्कुल कम से कम बहुत 2400 किलोमीटर जितना इंडिया में स्ट्रेच है. इट इज कम्प्लीटली हॉरिजॉन्टल, कम्प्लीटली मोनोटोनस. ओनली इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इज कि ये बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, अलूवियल डिपॉजिट्स हैं, फ्लूवियल डिपॉजिट्स हैं, दैट्स इट. तो इट्स एवरेज एलिवेशन इज अबाउट 200 मीटर. हम देख सकते हैं कि हजारों में बात हो रही थी शिवालिक में, लेसर हिमालय में, ग्रेटर हिमालय में, ट्रांस हिमालय में, बट यहाँ पे एवरेज एलिवेशन सिर्फ 200 मीटर अबव द मीन सी लेवल. हाइएस्ट इज 291 मीटर अबव द मीन सी लेवल. दिस इज नियर अम्बाला. Okay, and this is forming the drainage divide watershed between Indus system and Ganga system. Ambala se north mein aapka Indus system hai, north and western portion mein, in south and eastern portion mein we have the Ganga river system, that is why. Now its average gradient from Saharanpur to Kolkata is only 20 centimeter per kilometer. Gradient ka matlab hota hai slope. Jaise jab humne Himalayas yahan pe main draw kar rahi hu, jab humne Himalayas dekhe the to greater Himalayas ka ye gradient tha, then lesser Himalayas ka ye gradient hai, शिवालिक का ये है, बट प्लेन तो हम देख ही रहे हैं कि बिल्कुल भी एलिवेशन नहीं है, 200 मीटर है, तो उसका ग्रेडियंट भी नहीं है. बहुत हल्का सा ऐसे बना लो आप, ठीक है. तो एवरेज ग्रेडियंट यहाँ पे इट इज ओनली 20 सेंटीमीटर स्लोप, 20 सेंटीमीटर पर किलोमीटर. 1 किलोमीटर पे 20 सेंटीमीटर का उतार चढ़ाव आपको नजर आएगा. इट डिक्रीजेस टू 15 सेंटीमीटर पर किलोमीटर फ्रॉम बनारस टू गंगा डेल्टा. फाइन. गंगा डेल्टा मतलब कि एट द माउथ ऑफ गंगा इन बे ऑफ बंगाल. थोड़ा सा वहां जाकर के और स्लोप कम हो जाता है. इट इज ओनली 15 सेंटीमीटर पर किलोमीटर. फाइन. चलिए, अभी तक किसी को कोई डाउट है गाइस? अलूवियल सॉइल इज अ टाइप ऑफ सॉइल विच इज फाउंड इन दिस गंगा, इंडो गंगा ब्रह्मपुत्र रीजन, एंड दिस इज कैरेक्टराइज्ड बाय वेरी हाई फर्टिलिटी. फर्टिलिटी बहुत ज्यादा है सॉइल की. इट इज वेरी फर्टाइल सॉइल, एंड कैरेक्टरिस्टिक है इसके जो भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आगे. अभी हम लोग जियोमॉर्फोलॉजिकल फीचर्स ऑफ इंडो गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन डिस्कस करते हैं गाइस. फाइन. ये ही कैरेक्टरिस्टिक है जो अभी वी आर डिस्कसिंग रिगार्डिंग अलूवियल सॉइल. सो द भाबर इज अ नैरो पोरस नॉर्दर्न मोस्ट स्ट्रेच ऑफ इंडो गंगेटिक प्लेन.
नैरो है, दिस पोर्शन इज नैरो, वेरी पोरस मतलब वेरी फर्टाइल, एंड नो हेयर द पोरोसिटी इज नॉट कंसर्न विद द फर्टिलिटी. पोरस मतलब कि साइज ऑफ द पार्टिकल्स आर वेरी बिग, जितने बड़े पार्टिकल्स होंगे उतना ही ज्यादा पोरस होगा, द वॉटर विल ईजिली गो इन साइड. एंड सबसे नॉर्थ में है, तो नॉर्दर्न इंडियन प्लेन का जो सबसे नॉर्दर्न मोस्ट पोर्शन है वो भाबर है. इट इज द नॉर्दर्न मोस्ट स्ट्रेच ऑफ द इंडो गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन. नाउ इट इज अबाउट 8 to 16 किलोमीटर वाइड, रनिंग इन द ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन अलॉन्ग द फुट हिल्स और द अलूवियल फैंस ऑफ द शिवालिक. मतलब ये जो हमने डायग्राम देखा था, here the diagram which we have seen, again I'll have to erase this thing. तो ये हमारे शिवालिक्स हैं, these are the शिवालिक हिमालयस. तो we are concerned here, जो भाबर अभी हम डिस्कस कर रहे हैं वो इस पोर्शन पे डिस्कशन हो रहा है. अगेन आई एम अ लिटिल लॉस्ट, आप लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं, वॉट यू आर टॉकिंग, येस एंड नो. Stubble burning and monsoon, dono a totally unrelated topic hai guys. Stubble burning is related to pollution in Delhi, people were discussing, and monsoon some random question was there, to abhi humne usko detail mein bilkul discuss nahi kiya hai. Kindly do not get confused between those two topics. And yes exactly, ye dono rivers bhi curse hai, kafi zyada isme random flooding hoti rehti hai. चलिए अभी हम लोग ये देख रहे थे भाबर की लोकेशन, हमने यहाँ पे डिसाइड कर ली है कि यही हमने बनाया भाबर, बिकॉज फुटहिल्स ऑफ द शिवालिक्स में है. तो आप इसकी एक बार लोकेशन देख लीजिए सो दैट यू कैन रिलेट टू दिस थिंग डायग्राम में. फाइन, अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं. फुटहिल्स जो अलूवियल फैंस हैं शिवालिक में, हमने भाबर को ड्रॉ कर लिया है. दे आर 8 to 16 किलोमीटर वाइड, काइंडली रिमेम्बर दिस थिंग, 8 to 16 किलोमीटर वाइड है. They show a remarkable continuity from Indus to Tista. Tista river Sikkim mein flow karti hai, an important right bank tributary of river Brahmaputra here. Idhar se aise jaati hai. Ye hai. This thing. This is river Tista. Chaliye. To Indus se Tista tak lekar ke bhabar aapko continuously nazar aayenge. Yani ki is portion mein agar hum map dekhe, again I am referring back to the maps. Indus river यहाँ है, this is the Indus river, this is the Tista river. यहाँ से जो शिवालिक खत्म हो रहा है इस पोर्शन में, यहाँ से शिवालिक शुरू हो रहा है. तो फुटहिल्स ऑफ द शिवालिक से लेकर के, यानी कि इस पोर्शन से लेकर के इस पोर्शन तक भाबर आपको नजर आने वाला है, पोरस एंड बिग पार्टिकल साइज एंड नैरो, मतलब कि 8 to 16 किलोमीटर विड्थ है. Now the rivers descending from the Himalayas, जो Indus River की tributaries हैं, Indus River है, Ganga River and its tributaries, they all deposit their load along the foothills in the form of alluvial fans. जो deposits आए, deposits के बारे में हम conglomerates के बारे में discuss कर रहे थे, alluvial deposits यहाँ पे alluvial fans के form में deposit हो गए at the foothills. Now these have merged together to build up the Bhabar belt. इनकी वजह से बनता है Bhabar belt. Guys, अगर आपके हाथ में एक गनी sack है और उसमें कुछ पेबल्स हैं, कंकड़ पत्थर हैं, कुछ बड़े साइज के पत्थर हैं, कुछ छोटे साइज के पत्थर हैं, व्हाट विल हैपन अगर आप उस गनी सैक को सडनली थ्रो करेंगे, आप रोड पे थ्रो करेंगे तो क्या होगा, जो बड़े पार्टिकल्स हैं वो आपके पास ही गिरे रह जाएंगे और जो छोटे पार्टिकल्स हैं वो दूर तक चले जाएंगे. ऐसा हमेशा होता है, ये साइंटिफिक प्रिंसिपल है. ये ही इलेक्ट्रोफोरेसिस में भी यूज होता है, इन बायोटेक्नोलॉजी एंड इन मेनी अदर फील्ड. जो बिगर पार्टिकल्स हैं दे आर नॉट एबल टू मूव फर्दर, ठीक है, और छोटे पार्टिकल्स हैं वो थोड़े दूर तक चले जाते हैं. द सेम थिंग इज विद भाबर, हियर द पार्टिकल्स आर बिग, दैट इज वाई दिस इज पोरस. पार्टिकल्स बड़े हैं, दैट इज वाई द भाबर पोर्शन इज पोरस एट द फुटहिल्स ऑफ द शिवालिक. दीज हैव मर्ज टुगेदर टू बिल्ड अप द भाबर बेल्ट. ये जो बड़े पार्टिकल्स आए हैं, ये जब रिवर प्लेन एरिया में आई तो बड़े पार्टिकल्स वहीं पर रह गए, और जब रिवर फर्दर प्लेन एरिया में फ्लो करती चली गई तो स्मॉलर पार्टिकल्स को थोड़ा और आगे तक कैरी कर गई रिवर. तो जो बड़े पार्टिकल्स हैं एट द फुट हिल्स ऑफ द शिवालिक, वो दे कॉन्स्टिट्यूट द भाबर. नाउ द पोरोसिटी
is the most unique feature है, काफी porous है ये. This is due to deposition of huge number of pebbles and rock debris, मतलब बड़े size के particle बहुत ही heavy amount में यहाँ पे alluvial fans के around deposit हो गए, यानी कि ठहर गए. And the streams disappear once they reach the Bhabar region. बड़े बड़े particles के नीचे जब ये rivers carry करती आई तो ये तो deposit कर गई बड़े बड़े particles and pebbles, but streams यहाँ पे नजर नहीं आती है. What happens? I'll again erase this thing. होता क्या है कि जब ये रिवर्स ऐसे आई और ये स्ट्रीम्स के नीचे चली गई, ये हिमालय से नीचे प्लेन एरिया में रिवर उतरी और यहाँ पे बड़े बड़े पार्टिकल्स के नीचे स्ट्रीम नजर नहीं आती है. दिस इज द भाबर पोर्शन, ये भाबर पोर्शन है. फिर धीरे धीरे पार्टिकल साइज छोटा होता चला जाता है और स्ट्रीम ऊपर आनी शुरू हो जाती है, नजर आनी शुरू हो जाती है. तो यही मैं एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ यहाँ पे. द स्ट्रीम्स डिसअपियर वंस दे रीच द भाबर रीजन, दे डिसअपियर इन द भाबर रीजन बिकॉज ऑफ दिस पोरोसिटी. पोरोसिटी की वजह से स्ट्रीम्स डिसअपियर हो जाती है. एंड द एरिया इज मार्क्ड बाई ड्राई रिवर, ये ड्राई रिवर कोर्स हो जाता है एक्सेप्ट इन द रेनी सीजन. ऑब्वियसली रेनी सीजन में तो यहाँ पे रेन्स आ जाती है तो रिवर दोबारा से दिखनी शुरू हो जाती है, बट जनरल कोर्स में बाकी टाइम रेस्ट ऑफ द टाइम ऑफ द ईयर, फॉर द रेस्ट ऑफ द टाइम ऑफ द ईयर दिस पोर्शन इज नॉट डिपिक्टिंग एनी रिवर. बस आपको बड़े बड़े पत्थर नजर आएंगे यहाँ पे. दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ भाबर रीजन that the streams disappear once they reach this region because of the porosity. बड़े particles के नीचे सारा पानी नीचे चला जाता है. Now Bhabar belt is comparatively narrow. Narrow है, यहाँ पे अभी हमने width देखी थी, width है इसकी 8 to 16 kilometer only. This is narrow in the east and extensive in the western and northwestern hilly region. उधर ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा hilly मतलब hilly areas हैं, ज़्यादा high mountain peaks हैं. And the area is not suitable for agriculture. अब बताओ आप यहाँ कैसे agriculture करोगे, मतलब सिंपल सा पॉइंट है. दिस एरिया इज नॉट सुटेबल फॉर एग्रीकल्चर, ओनली बिग ट्रीज विद लार्ज रूट्स कैन थ्राइव इन दिस बेल्ट. लार्ज रूट्स, बिग ट्रीज इसलिए क्योंकि इतने बड़े पत्थर से वो नहीं खराब हो जाएंगे पेड़, छोटे छोटे और सिंपल हर्ब्स एंड श्रब्स दे वोंट बी एबल टू सर्वाइव इन दिस रीजन क्योंकि वो वैसे ही टूट जाएंगे, एक बोल्डर आगे लगेगा वो टूट जाएंगे. बट बिग ट्रीज कैन सर्वाइव हियर, पर्टिकुलरली जिनकी रूट्स लार्ज हैं. रूट्स यहाँ पे लार्ज होना इसलिए जरूरी है बिकॉज वो डीपर डाउन द सॉइल पार्टिकल दे विल बी एबल टू पेनिट्रेट एंड टेक आउट वाटर फ्रॉम देयर. फाइन, जड़ें उनकी ज्यादा स्ट्रांग रहेंगी. बोथ द फाइबरस एंड द टैप काइंड ऑफ रूट, दोनों काइंड ऑफ रूट्स, बट द रूट हैज टू बी लार्ज एंड बिग ट्रीज. ओके, भाबर के बाद आता है तराई रीजन. अगेन ये आपके शिवालिक्स हैं, दिस इज योर लेसर हिमालय. लेसर हिमालय की हाइट थोड़ी और ज्यादा बना देती हूँ. दिस इज लेसर हिमालय, दिस इज शिवालिक, दिस इज योर भाबर रीजन. हेयर यहाँ पे बड़ा पार्टिकल बनाया मैंने, देन वी हैव द तराई रीजन, थोड़ा छोटा पार्टिकल बनाते हैं. भाबर में स्ट्रीम्स डिसअपियर हो जाती हैं, तराई में अगेन दे रीअपियर. दिस इज इल ड्रेन्ड, डैम्प, मार्शी, थिकली फॉरेस्टेड, ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक है. काइंडली रिमेंबर दिस थिंग, मेनी अ टाइम्स द क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड डिफरेंशिएट बिटवीन भाबर एंड तराई एक्सेट्रा. तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए, दिस इज इल ड्रेन्ड, डैम्प, मार्शी. भाबर इज नॉट डैम्प एंड मार्शी, तराई इज डैम्प एंड मार्शी. दिस इज थिकली फॉरेस्टेड, दिस इज अ नैरो ट्रैक्ट टू द साउथ ऑफ द भाबर रनिंग पैरेलल टू इट. साउथ ऑफ द भाबर मतलब कि भाबर से थोड़ा सा नेक्स्ट पोर्शन जो आता है दैट इज तराई. भाबर की विड्थ हमने देखी थी 8 से 16 किलोमीटर है, तराई की विड्थ है 15 से 30 किलोमीटर. इट इज ओनली मतलब इट इज मोर देन मोर इन विड्थ देन एज कम्पेयर टू द भाबर. भाबर से ज्यादा विड्थ है इसकी. एंड द अंडरग्राउंड स्ट्रीम्स ऑफ द भाबर वेल, जैसा कि मैंने बताया था भाबर में स्ट्रीम्स जो डिसअपियर हो जाती थी, तराई में दे रीअपियर एंड और री इमर्ज इन दिस पोर्शन. एंड दिस पोर्शन इज थिकली फॉरेस्टेड एंड बिकॉज इट इज थिकली फॉरेस्टेड इट इज प्रोवाइडिंग शेल्टर टू अ वेराइटी ऑफ वाइल्ड लाइफ. जितने भी हमारे मेजर नेशनल पार्क वगैरह हैं या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं वो तराई रीजन में है. अगर आप देखें तो लाइक जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इज इन उत्तराखंड, अगेन असम में भी हैव काजीरंगा नेशनल पार्क, तो ये सब तराई रीजन में आते हैं. द तराई इज मोर मार्क्ड इन द ईस्टर्न पार्ट, ईस्टर्न पार्ट में ज्यादा मार्क्ड है क्योंकि रेनफॉल उधर बहुत ज्यादा होती है. एंड ये द सेम रीजन आई मेंशन्ड हियर, नाउ मोस्ट ऑफ द तराई लैंड रेनफॉल इज मोर इन ईस्टर्न पोर्शन, दैट इज वाई तराई इज मोर मार्क्ड, मतलब कि इट इज मोर मार्शी एंड डैम्प एंड फॉरेस्ट आर मोर थिक इन द ईस्टर्न पोर्शन एज कम्पेयर टू द वेस्टर्न पोर्शन, अगेन बिकॉज ऑफ रेनफॉल. द
दिस फैक्टर इज एट्रीब्यूटेड टू द हैवी रेनफॉल इन द ईस्टर्न पोर्शन, जो थोड़ा सा मैंने बीच में क्लाइमेट का कॉन्सेप्ट आपको बताया था बिकॉज ऑफ दैट. नाउ मोस्ट ऑफ द तराई लैंड स्पेशली पंजाब में, यूपी में, उत्तराखंड में, ये सारे के सारे हमने एग्रीकल्चरल लैंड में कन्वर्ट कर दिए हैं और यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छी प्रोडक्टिविटी है क्रॉप्स की, लाइक शुगर केन, राइस, वीट, मतलब मेन हमारे कैश क्रॉप्स हो गए या फिर जो मेन एग्रीकल्चर क्रॉप्स हैं, फूड क्रॉप्स हैं, दोनों ही हम अच्छी तरीके से ग्रो करते हैं थ्रू आउट द ईयर, वी आर ग्रोइंग. सो दिस इज तराई रीजन. नाउ वी कम टू द भंगर एंड खादर थिंग. देयर इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ भंगर एंड देन वी हैव द खादर. तो भंगर का मतलब होता है ओल्डर एलुवियम, आप इस चीज को याद रखिए, एंड खादर का मतलब होता है न्यूअर एलुवियम. भंगर इज ओल्डर एलुवियम. रिवर बेड्स के अलोंग जो ओल्डर एलुवियम होता है इट इज नोन एज भंगर, एंड दे फॉर्म द टेरेसेस हायर देन द फ्लड प्लेन. यानी कि भंगर की हाइट कंपेरेटिवली ज्यादा होती है. The terraces are often impregnated with calcareous concretions known as kankar. So kankar is a characteristic of bhangar. Kankar calcareous concretions होते हैं. Calcareous मतलब calcium होता है इनमें, and they are called as kankar. Then example we have the Barind plains in the deltaic region of Bengal and the Bhur formation in the middle Ganga and Yamuna Doab. Doab का मतलब होता है कोई भी दो रिवर के बीच का जो लैंड एरिया होता है, जैसे गंगा रिवर ओरिजिनेटिंग फ्रॉम गंगोत्री एंड देन फ्लोइंग ईस्टवर्ड्स, सिमिलरली यमुना रिवर ओरिजिनेटिंग फ्रॉम यमुनोत्री एंड फ्लोइंग ईस्टवर्ड्स, ऑलमोस्ट फॉलोइंग द सेम कोर्स बट इन डिफरेंट लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, ऑलमोस्ट पैरेलली टू गंगा रिवर. तो ये जो बीच में लैंड एरिया आ गया दैट इज नोन एज गंगा यमुना दोआब, समझ रहे हैं. तो ये इसके एग्जाम्पल्स हैं, दे आर रीजनल वेरिएशन ऑफ भंगर. इसके डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन आपको नजर आ जाएंगे, लाइक बारिंद प्लेन्स है बंगाल में, देन वी हैव भूर फॉर्मेशन इन मिडिल गंगा एंड यमुना दुआब, दे ऑल आर द वेरिएशन ऑफ भंगर. नाउ भूर का मतलब क्या होता है? भूर डिनोट्स एन एलिवेटेड पीस ऑफ लैंड, जैसे कि मैंने बताया था कि यहाँ पे भंगर का मतलब होता है कि इसका थोड़ा सा हाइट ज्यादा होगी इफ यू कंपेयर इट टू द खादर. ओके, तो दिस इज एन एलिवेटेड पीस ऑफ लैंड सिचुएटेड अलॉन्ग द बैंक्स ऑफ रिवर गंगा, स्पेशली इन द अपर गंगा यमुना दुआब. अपर गंगा यमुना दुआब मीन्स इस पोर्शन में, अगेन आई एम रेफरिंग बैक टू दिस मैप, यानी कि इस पोर्शन में, दिस इज अपर गंगा प्लेन. ठीक है, एंड भूर आपको अपर गंगा प्लेन में नजर आएंगे, एंड दिस हैज बीन फॉर्म्ड ड्यू टू एक्यूमुलेशन ऑफ विंड ब्लोन सैंड्स ड्यूरिंग द हॉट ड्राई मंथ्स ऑफ द ईयर. हॉट ड्राई मंथ्स का मतलब होता है अप्रैल, मई, जून, इस समय जो लू बहती है उसकी वजह से जो एक्यूमुलेशन होता है, मतलब वाटर ने जो सेडिमेंट्स कैरी किए, वी आर नॉट डिस्कसिंग अबाउट दैट. यहाँ पे जो विंड की वजह से विंड ब्लोन सैंड्स होते हैं ड्यूरिंग द हॉट ड्राई मंथ्स ऑफ द ईयर, उनकी एक्यूमुलेशन जब होती है तो वी हैव अ फॉर्मेशन ऑफ भूर. भूर बनते हैं उस समय, दे आर एलिवेटेड पीस ऑफ लैंड जो रिवर के बैंक्स पे आके डिपॉजिट हो जाते हैं. नाउ भंगर कंटेन्स द फॉसिल्स ऑफ एनिमल्स लाइक the those animals which are found in this region like rhinoceros, hippopotamus, elephants, etc. इन सब animals के fossils भी होते हैं भंगर में apart from कंकर. तो भंगर का important characteristic है कि इसकी height थोड़ी सी ज़्यादा होती है. They are formed majorly they are formed because of the depositions by the hot, dry wind. जो summer months में flow होती है wind, उसकी वजह से जो deposition होते हैं wind carrying sediments की वजह से बनता है भंगर. And इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इज इसकी हाइट थोड़ी सी ज्यादा होती है नियर द बैंक्स ऑफ द रिवर. दिस इज ऑल्सो नोन एज ओल्डर एलुवियम. इसके इम्पॉर्टेंट फीचर है कंकर एंड द फॉसिल डिपॉजिट, फॉसिल्स ऑफ एनिमल्स. एंड भंगर का कंपेरिजन होता है खादर से. खादर इज द न्यूअर एलुवियम. खादर इज द न्यूअर एलुवियम एंड इट फॉर्म्स अ फ्लड प्लेन्स अलॉन्ग द रिवर बैंक्स. रिवर बैंक के अलॉन्ग फ्लड प्लेन बनाता है एंड दिस इज द न्यूअर लेयर. ये न्यूअर लेयर ऑफ एलुवियम है. दिस इज डिपॉजिटेड बाय रिवर फ्लड. ये रिवर फ्लड की वजह से डिपॉजिट होता है, नॉट बिकॉज ऑफ द विंड फ्लोइंग इन द हॉट ड्राई समर मंथ्स. ठीक है, ये विंड डिपॉजिशन की वजह से नहीं है, डिपॉजिशन बाय विंड नहीं है खादर. दिस इज फॉर्म बिकॉज ऑफ डिपॉजिशन बाय द रिवर फ्लड. रिवर फ्लड की वजह से जो नई लेयर एलुवियम की डिपॉजिट होती है ऑन द बैंक्स ऑफ द रिवर दैट इज नोन एज खादर. It is known as newer alluvium and this makes them the most fertile soil of the river Ganga and in this region.
यस एग्जैक्टली. अच्छा अभी तक आप लोग के कोई डाउट्स हैं गाइस? अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो यू कैन आस्क मी. चलिए अभी तक आप लोगों के कुछ खास डाउट्स हैं नहीं, अभी हम लोग एक नेक्स्ट टॉपिक कंटिन्यू करते हैं इसी सेम चीज़ से, रे और कोलर. तो ये कुछ आपको हरियाणा मतलब आपको अपर गंगा बेल्ट के अराउंड ये पोर्शन में ये नज़र आता है. रे बोलते हैं इसको, कोलर भी बोलते हैं, और भी डिफरेंट लैंग्वेजेस में रीजनली इसको डिफरेंट नाम से बुलाया जाता है रीजनल लैंग्वेजेस, बट अभी हम लोग इसको टेक्स्ट में रे और कोलर के नाम से ही पढ़े हैं. तो दैट इज आई एम एक्सप्लेनिंग इट टू यू. दिस इज सेलाइन एफ्लोरेसेंस. सेलाइन एफ्लोरेसेंस मतलब कि कोई भी चीज़ अगर सॉल्ट कंटेनिंग होती है एंड इफ इट गेट्स ड्राइड, ड्राई हो जाती है और उसमें सॉल्ट होता है, NaCl होता है, तो उसके सर्फेस पे आप देखेंगे व्हाइट कलर का पाउडर के फॉर्म में सॉल्ट डिपॉजिट हो जाता है. दैट इज नोन एज सेलाइन एफ्लोरेसेंस. सेलाइन एफ्लोरेसेंस का मतलब ये होता है, और पर्टिकुलरली ये ड्राई एरियाज में आपको मिलता है. इट इज इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ड्राई एरियाज या फिर ड्राई चीजों में आपको ये चीज नजर आती है. तो रे और कोलर इज बेसिकली दिस सेलाइन एफ्लोरेसेंस. ड्राई जब हो जाती है सॉइल, उसके अंदर का जो सॉल्ट होता है इट कम्स अप. दिस इज द सेलाइन एफ्लोरेसेंस ऑफ ड्राई एरियाज इन फाउंड इन द स्टेट ऑफ हरियाणा. रे एरियाज हैव सेपरेटेड और दे हैव स्प्रेड इन रीसेंट टाइम्स विद इंक्रीज इन इरीगेशन. इरीगेशन जितना ज्यादा हम मतलब आर्टिफिशियल आई एम टॉकिंग अबाउट, नेचुरल इरीगेशन की बात नहीं हो रही है यहाँ पे. जितना ज़्यादा मैनुअल इरीगेशन बढ़ता जा रहा है उतना ज़्यादा कैपिलरी एक्शन से, मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहूँगी. इफ़ यू हैंग अ थ्रेड, कपड़े का कोई थ्रेड अगर आप हैंग करते हैं एंड दिस इज़ अ बकेट, यहाँ पे इसमें पानी है और इतना बस इतना पोर्शन, सिर्फ टिप ऑफ द थ्रेड इज वेट बिकॉज ऑफ द वाटर इन द बकेट. आपको लगेगा कि सिर्फ इतना पोर्शन कपड़े का भींगा है. नो, पानी धीरे धीरे यहाँ तक पहुंच जाएगा बिकॉज ऑफ द एक्शन नोन एज कैपिलरी एक्शन. पानी ऊपर चढ़ जाएगा, ये पूरा ही कपड़ा भीग जाएगा. द थ्रेड हैंगिंग विल बी कंप्लीटली वेट. तो द सेम थिंग इज विद द सॉइल. जितना ज्यादा इरीगेशन होता है उतना ज्यादा जो सॉइल का जो सॉल्ट होता है वो टॉप सर्फेस पे आ जाता है. दैट टॉप सर्फेस डिपिक्ट्स सेलाइन एफ्लोरेसेंस. ठीक है, तो दिस पोर्शन इज नोन एज रे और कोलर. तो ये जो एरियाज होते हैं ये धीरे धीरे, पहले एक्यूमुलेटेड थे सिर्फ हरियाणा के एक किसी पर्टिकुलर पोर्शन में, बट धीरे धीरे अब ये स्प्रेड होते चले जा रहे हैं क्योंकि इतनी ज्यादा हमने इरीगेशन कर दी है कि पूरा ही सॉल्ट ऊपर आता जा रहा है. एंड दे हैव स्प्रेड इन रीसेंट टाइम्स. दिस इज व्हाट आई मीन, दे हैव स्प्रेड मतलब कि एक्सटेंट उसका इंक्रीज हो गया है बिकॉज ऑफ इंक्रीज इन इरीगेशन. And this is because the capillary action is bringing the salts to the surface. Soil ke surface pe bilkul aapko salt nazar aane lagega. And this is known as saline efflorescence. They are found in the drier areas of Haryana. Fine. Now this is the regional division of the Indo-Gangetic Brahmaputra plain. So regionally humne kis tarah se divide kiya hai? Sindh plain hai, Rajasthan plain hai. Then sorry for a little bit disturbance guys. This is Sindh Plain, then we have Rajasthan Plain, Punjab Plain, Ganga Plain, Brahmaputra Plain, and then we have the Ganga-Brahmaputra Delta. Okay, so ye different classification hai, we'll be studying tomorrow. Kal ke lesson mein we are going to continue from this portion, jahan pe hum log Indo-Ganga-Brahmaputra Plain ko discuss karenge in detail by classifying them into these five, six categories. Fine. So abhi tak aap logon ke agar koi doubts hai guys, so you can ask me. कल्याण, यू आर डिस्कसिंग अबाउट द कमर्शियल यूज ऑफ व्हाट? कमर्शियल यूज किस चीज का? आप लोगों ने नो मैम किस चीज पे बोला था? अच्छा चलिए, आप लोग अपने कमेंट्स अपडेट कर रहे हैं, आई हैव टू वेट फॉर दैट बिकॉज आज का सेशन हमारा ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है गाइस. तो अभी आप लोग अपने कमेंट्स पोस्ट करिए
I'll be discussing them in the comment section only. आज का हम अपना live session खत्म करते हैं guys. We'll be continuing from this portion. Regional divisions of Indo-Gangetic Brahmaputra plains or the Great Plains. उनको हम regionally किस तरह से divide करते हैं. कृतिका भूर का मतलब होता है जो saline efflorescence होता है when it comes up. Soil profile आपने पढ़ी होगी. Soil profile होता है we have यहाँ पे the bedrock or the parent rock, then we have a little bit sedimentation, then we have another A, B and C type of soil, then the top layer of the soil होती है with detritus we have, यहीं पे आपकी agriculture होती है या फिर plants grow करते हैं and the roots यहाँ तक आती हैं. Capillary action की वजह से इधर की भी जो bedrock है, parent rock है या फिर जो sedimented rock है उनका भी जो salt है वो capillary action की वजह से top layer of the soil में आके deposit हो जाता है because of irrigation. ज़्यादा पानी देने से पानी नीचे तक जाता है फिर they carry the topmost the soil to the topmost layer पे वो soil आ जाता है and इसको saline efflorescence बोलते हैं. Okay चलिए guys session हमारा खत्म होता है आज का. We'll meet tomorrow at the same time 6 to 7 PM. We'll be discussing and we'll be continuing from this portion regional divisions of Indo-Gangetic Brahmaputra plains. Thank you for watching guys.